दोस्तों इस गाड़ी की आवाज़ सुनना आप, ये किस तरह की आवाज़ कर रही है। एक मैकेनिक ने कस्टमर को बोला है कि इस गाड़ी के पिस्टन के रिंग टूट चुके हैं और गगन पिन टूट चुकी है इस गाड़ी की, जबकि इन्होंने अभी कुछ दिन पहले इस गाड़ी का इंजन कराया था। CTX 110 है ये, बजाज की BS6। आवाज़ आपने सुन ली। अब मैं इसके टैपिट दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखो पीछे वाले टैपिट में कितनी ज़्यादा प्ले है इसके अंदर, मतलब कि इतनी ज़्यादा प्ले है कि इतनी ज़्यादा प्ले में इतनी आवाज़ तो गाड़ी करेगी। लेकिन मैकेनिकों ने बोला कि इसकी क्रैंक की गजन पिन टूट चुकी है और रिंग टूट चुके हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। अगले वाले टैपिट में लूजिंग नहीं है। इस वीडियो को पूरा देखना, कुछ खास बात बताने वाला हूँ। ये पीछे वाला ही टैपिट है हमारा इंटैक। इसकी जो वाल है वो फैल रही है, आप गौर से देखना दोस्तों। इसकी जो वाल है वो फैल रही है। जिस मैकेनिक ने भी इसका इंजन किया है इसमें लोकल वाल डली है, उसके कारण फैल रही है। तो आप कभी भी क्या करें, अगर आप एक मैकेनिक है जो वीडियो देख रहे हैं, अब इसकी आवाज़ सुनना दोस्तों। अब हमने टैपिट सेट कर दिए हैं, लेकिन 2-4 दिन के बाद बिल्कुल सेम आवाज़ निकालने लगेगी फिर गाड़ी। तो हमेशा याद रखें कि बजाज की गाड़ियों की वाल बारीक होती है, उसको हमेशा ओरिजिनल डलवाने की कोशिश करें दोस्तों। आप जितने भी मेरे मैकेनिक भाई हैं, इतनी ज़्यादा महंगी नहीं आती है, उसकी अनबॉक्सिंग करके मैं दिखा दूंगा, लेकिन ओरिजिनल वाल डालने की कोशिश करें। थैंक यू।